ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଶୁଭଦିନ। କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଶିକ୍ଷାକୁ ସହଯୋଗ କରିଛନ୍ତି ପୂର୍ବ କ୍ଲାସରେ ତୁମେ ଫର୍ମାଟିଂ ବାର୍ ଏବଂ ଫାଇଲ୍ ମେନୁ ବିଷୟରେ ଶିଖିଥିଲ। ଯେମିତିକି ତୁମେମାନେ ସମସ୍ତେ ଜାଣିଛ, ସପ୍ତାହର ପ୍ରଥମ କ୍ଲାସରେ ତୁମେ କିଛି ନୂଆ ଶିଖିଥାଅ ଏବଂ ପରବର୍ତ୍ତୀ କ୍ଲାସରେ ତୁମେ ଯାହା ଶିଖିଥାଅ ତାହାର ଅଭ୍ୟାସ କରିଥାଅ। ତେବେ ଆଜିର କ୍ଲାସରେ ତୁମେମାନେ ସମସ୍ତେ ପୂର୍ବ କ୍ଲାସରେ ଯାହା ଶିଖିଥିଲ ତାହାର ଅଭ୍ୟାସ କରିବ ଏବଂ ତାପରେ ତୁମେ ଏଡିଟ୍ ମେନୁର କିଛି ଭାଗ ବିଷୟରେ ଶିଖିବ। ତୁମେ କହିପାରିବ, ଆମେ ଫର୍ମାଟିଂ ବାର୍ କ'ଣ ପାଇଁ ବ୍ୟବହାର କରୁ? ଫର୍ମାଟିଂ ବାର୍ ବ୍ୟବହାର କରି ତୁମେ ତୁମର ଟେକ୍ସଟ କିମ୍ବା ପାରାଗ୍ରାଫରେ ସମସ୍ତ ପ୍ରକାର ଫର୍ମାଟିଂ କରିପାରିବ, ଯେମିତିକି ବୋଲ୍ଡ, ଇଟାଲିକ୍, ଅଣ୍ଡରଲାଇନ୍, ଟେକ୍ସଟର ଷ୍ଟାଇଲ୍ ବଦଳାଇବା କିମ୍ବା ଟେକ୍ସଟର କଲର୍ ବଦଳାଇବା ଇତ୍ୟାଦି। ତୁମେ କହିପାରିବ, ଆମେ ନ୍ୟୁ ଅପ୍ସନ୍ର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରୁ? ନ୍ୟୁ ଅପ୍ସନ୍ର ବ୍ୟବହାର କରି ତୁମେ ନୂଆ ପେଜ୍ କିମ୍ବା ନୂଆ ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟ ନେଇପାରିବ। ତୁମେ ବହୁତ ଗୁଡ଼ିଏ ନୂଆ ପେଜ୍ ନେଇପାରିବ ଏବଂ ସେଥିରେ ବହୁତ ପ୍ରକାରର କାମ କରିପାରିବ। ତୁମେ କହିପାରିବ, ଏକ୍ସପୋର୍ଟ ଏଜ୍ PDF ଦ୍ୱାରା କ'ଣ ହୋଇଥାଏ ଏବଂ PDFର ଫୁଲ୍ ଫର୍ମ କ'ଣ ଅଟେ? ଏକ୍ସପୋର୍ଟ ଏଜ୍ PDF ଦ୍ୱାରା ତୁମେ ତୁମର ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟକୁ PDF ଫର୍ମାଟକୁ ବଦଳାଇ ପାରିବ। ଏହା ତୁମର ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟକୁ ସୁରକ୍ଷିତ ରଖିଥାଏ। ସେହି PDF ଫର୍ମାଟରେ କେହି ବି କିଛି ଏଡିଟିଂ କରିପାରିବେ ନାହିଁ, କେବଳ ତୁମେ ଏହି ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟକୁ ପଢ଼ିପାରିବ। ଏବଂ PDFର ଫୁଲ୍ ଫର୍ମ ହେଉଛି ପୋର୍ଟାବଲ୍ ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟ ଫର୍ମାଟ। ତୁମେ କହିପାରିବ, ଆମେ ରିସେଣ୍ଟ ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟ କାହିଁକି ବ୍ୟବହାର କରୁ? ରିସେଣ୍ଟ ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟ ଅପ୍ସନ୍ର ବ୍ୟବହାର ଦ୍ୱାରା ତୁମେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଓପନ୍ କରିଥିବା ଫାଇଲ୍ ଗୁଡ଼ିକୁ ଦେଖିପାରିବ ଏବଂ ସେଥିରେ କାମ କରିପାରିବ। ତୁମେ କହିପାରିବ, ସ୍ଲାଇଡ୍ ପେନ୍ ଏବଂ ସ୍ଲାଇଡ୍ ଲେଆଉଟ୍ ମଧ୍ୟରେ ପାର୍ଥକ୍ୟ କ'ଣ? ସ୍ଲାଇଡ୍ ପେନ୍ ଇମ୍ପ୍ରେସ୍ ଫାଇଲ୍ର ବାମ ପାଖରେ ଥାଏ, ଯେଉଁଠାରେ ତୁମେ ସମସ୍ତ ସ୍ଲାଇଡ୍ ଗୁଡ଼ିକୁ ଦେଖିପାରିଥାଅ ଏବଂ ତୁମେ ଯେତେବେଳେ ଚାହିଁବ ସେହି ସ୍ଲାଇଡ୍ରୁ ଆଉ ଗୋଟିଏ ସ୍ଲାଇଡ୍କୁ ଯାଇପାରିବ। ସେହିପରି ସ୍ଲାଇଡ୍ ଲେଆଉଟ୍ ଇମ୍ପ୍ରେସ୍ ଫାଇଲ୍ର ଡାହାଣ ପାଖରେ ଥାଏ, ଯେଉଁଠାରେ ଜଣେ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ଲେଆଉଟ୍କୁ ଦେଖିପାରିଥାଏ ଏବଂ ବାଛିପାରିଥାଏ ଏବଂ ତୁମେ ସ୍ଲାଇଡ୍ର ପ୍ରକାରକୁ ଚେଞ୍ଜ କରିପାରିବ। ତୁମେ କହିପାରିବ, ଏକ୍ଜିଟ୍ ଦ୍ୱାରା କ'ଣ ହୋଇଥାଏ? ଏକ୍ଜିଟ୍ ଦ୍ୱାରା ତୁମେ ତୁମର ଫାଇଲ୍କୁ କ୍ଲୋଜ୍ କିମ୍ବା ବନ୍ଦ କରିପାରିବ ଏବଂ ତୁମର ଡେସ୍କଟପ୍କୁ ପୁନର୍ବାର ଆସିପାରିବ। ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମେ ତୁମର କମ୍ପ୍ୟୁଟରକୁ ସ୍ୱିଚ୍ ଅନ୍ କର ଏବଂ ତୁମକୁ କୁହାଯାଇଥିବା ମାଧ୍ୟମ ଦ୍ୱାରା ତୁମର ଇମ୍ପ୍ରେସ୍ ଫାଇଲ୍କୁ ଓପନ୍ କର ଏବଂ ଏବେ ଆସ ଜାଣିବା ଆଜି ଆମେ କ'ଣ ଶିଖିବା। ତୁମେ ସମସ୍ତେ ଗୋଟିଏ ଲାଇନ୍କୁ ଟାଇପ୍ କରିବ ଏବଂ ତାପରେ ତାହାକୁ କପି ପେଷ୍ଟ କରିବ। ତାପରେ ତୁମେ ଅଣ୍ଡୁ, ରେଡୋ, କଟ୍, ସିଲେକ୍ଟ ଅଲ୍, ସ୍ଲାଇଡ୍କୁ ଡିଲିଟ୍ ବିଷୟରେ ଶିଖିବ ଏବଂ ଫାଇଣ୍ଡ ଆଣ୍ଡ ରିପ୍ଲେସ୍ ବିଷୟରେ ମଧ୍ୟ ଶିଖିବ। ତାପରେ ତୁମେ ଫାଇଲ୍ର କିଛି ଅପ୍ସନ୍ ଯେମିତିକି PDFକୁ ବଦଳାଇବା, ଫାଇଲ୍କୁ ସେଭ୍ କରିବା ଏବଂ ଫର୍ମାଟିଂ ବାର୍ର ବ୍ୟବହାର ଅଭ୍ୟାସ କରିବା। ତେବେ ଆସ ଆଜିର କ୍ଲାସ୍ ଆରମ୍ଭ କରିବା। ପ୍ରଥମେ ତୁମେ ସମସ୍ତେ ଦିଆଯାଇଥିବା ଲାଇନ୍କୁ ଟାଇପ୍ କର। କ'ଣ ତୁମେମାନେ ସମସ୍ତେ ଦିଆଯାଇଥିବା ଲାଇନ୍କୁ ଟାଇପ୍ କରିଦେଲ କି?
तापरे तुमे समस्ते एही लाइन को पांच थर कॉपी पेस्ट करो। तुमे पूर्वरु राइटर मॉड्यूल रे कॉपी पेस्ट करिबा सिखी जाइछो। जदी तुमको कॉपी पेस्ट करिबा पई किछि असुविधा हेउछि तेबे एही वीडियो को देखो एवं सीखो। वर्तमान दिया जाइथिबा लाइन को कॉपी पेस्ट करिबा पई तुमे प्रथमे एही लाइन पाकरे क्लिक करो जेउ भली वीडियो रे देखा जाइछि। तुमे देखि परिबो गोटे बॉक्स आसी जिवो। वर्तमान एही लाइन को कॉपी करिया पूर्वरु याकु सिलेक्ट करो जेउ भली वीडियो रे देखा जाइछि। ता परे कॉपी करिबा पई तुम्हारो कर्सर किंबा पॉइंटर को एडिट मेनू को नेकि जाओ एवं गोटे थरो क्लिक करो। ता परे सेठे थिबा कॉपी ऑप्शन उपरे गोटे थरो क्लिक करो किंबा तुमे कंट्रोल प्लस सी शॉर्टकट कमांड मध्य व्यवहार करि परिबो कॉपी करिबा पई। एहा परे एहा को पेस्ट करिया पई तुमे सही लाइन उपरे गोटे थरो क्लिक करो एवं नुआ लाइन ने को पेस्ट करिबा पई गोटे थरो एंटर बटन को दबाओ। एहा परे पेस्ट करिबा पई एडिट मेनू को जाई पेस्ट ऑप्शन को गोटे थरो क्लिक करो। तुमे देखि परिबो कॉपी करथिबा लाइन टी पेस्ट होई जाई छी। सेही परि आउ थरे एंटर बटन दबाओ एवं शॉर्टकट कमांड कंट्रोल प्लस वी व्यवहार करी एहा को पेस्ट करो। सेही भली आउ थरे एंटर बटन दबाओ एवं आउ थरे पेस्ट करो शॉर्टकट कमांड द्वारा। सेही भली पुनर्बार आउ थरे एंटर बटन दबाई पेस्ट करो। एही भली भाबरे तुमे पांचटी लाइन को कॉपी पेस्ट करि परिबो। कोन तुमे माने समस्ते कॉपी पेस्ट करि सारिछ कि? जदी करि नहो तेबे एही वीडियो को आउ थरे देखो। वर्तमान तुमे अंडू एवं रेडो विषय रे सिखिबो। तुमे कहि परिबो आमे अंडू काहे कि व्यवहार करि थाउ? अंडू ऑप्शन रो व्यवहार द्वारा तुमे तुमरा पेज किंबा स्लाइड रे तुमे करिथिबा कोनोसी भूल को ठीक करि परिबो। अंडू द्वारा तुमे शेष लाइन गुड़ी करे जहां सब तुमे भूल रे टाइप करि थाओ ताहाकु गोटिए परे गोटिए डिलीट करि परिबो। एहारो शॉर्टकट कमांड होउची कंट्रोल प्लस जेड बटन। एबे आसो एही वीडियो को देखिबा एवं अंडू ऑप्शन रो व्यवहार सिखिबा। वर्तमान अंडू कमांड को व्यवहार करिया पई प्रथमे तुमे तुमरो कर्सर किंबा पॉइंटर को एडिट मेनू को नेकि जाओ एवं गोटिए थरो क्लिक करो। एहा परे सेठे थिबा अंडू ऑप्शन उपरे गोटिए थरो क्लिक करो जेउ भली वीडियो रे देखा जाय छी। तुमे देखि परिबो तुमे पेस्ट करथिबा शेष लाइन टी हटी जाय छी। सेइ भली जदि आउ थरे एडिट मेनू को जाई अंडू करूछो तो देखि परिबो ता पूर्व लाइन टी हटी जाय छी। सेही भली जदि आउ थरे एडिट मेनू रु अंडू कमांड को व्यवहार करूछ तबे देखि परिबो ता पूर्व लाइन टी हटि जाय छी। एबे तुमे शॉर्टकट कमांड कंट्रोल प्लस जेड बटन को व्यवहार करी एही लाइन को हटाई परिबो जेउ भली वीडियो रे देखा जाय छी। सेही भली आउ थरे कंट्रोल प्लस जेड बटन को दबाओ तुमे देखि परिबो एहार पूर्व लाइन टी मध्य हटि जाय छी। एवं सेही परि जदि तुमे आउ थरे कंट्रोल प्लस जेड शॉर्टकट कमांड को व्यवहार करूछ तेबे प्रथम लाइन टी मध्य हटि जिवो जेउ भली वीडियो रे देखा जाय छी। तुमे कहि परिबो आमे रेडो कमांड काहे कि व्यवहार करि थाउ? रेडो हेउची अंडू रो ठीक विपरीत, तेणु तुमे अंडू कमांड व्यवहार करी जहां सब डिलीट करि थाओ एवं परवर्ती समय रे जदि तुमे ताहाकु फेराई आनिया पई चाहिबो तेबे तुमे रेडो कमांड रो व्यवहार करि परिबो। रेडो पई शॉर्टकट कमांड होची कंट्रोल प्लस वाई बटन। एबे आसो एही वीडियो को देखिबा एवं रेडो रो व्यवहार सिखिबा।
बर्तमान रेडो कमांड को व्यवहार करिया पई तुम्हें कर्सर को एडिट मेनू को नहीं गोटे थर क्लिक कर तापरे रेडो ऑप्शन ऊपर गोटे थर क्लिक कर तुम्हें देखि परिबो अंडो द्वारा हटी थिबा लाइन टी पुनर्बार आसी जाय छी। एही भली जदि तुम्हें कंट्रोल प्लस वाई बटन दबाउ छ शॉर्टकट कमांड तेबे तुम्हें देखि परिबो हटी थिबा लाइन गुड़ी को पुनर्बार आसी जाय छी। एही भली आउ थरे दबाओ जे भली वीडियो रे करा जाय छी शॉर्टकट कमांड कंट्रोल प्लस वाई बटन एवं तुम्हें देखि परिबो अंडो कमांड द्वारा हटाई थिबा लाइन गुड़ी को पुनर्बार आसी जाय छी जो भली वीडियो रे देखा जाय छी। वर्तमान तुम्हें समस्ते फॉर्मेटिंग बार रो किछि ऑप्शन गुड़ी करो अभ्यास करिबो। एबे जाओ एवं प्रथम लाइन रो लेखार स्टाइल को तुम्हें किपरी बदलाइबो ताहा देखाओ। जदि तुमको किछि असुविधा हेउछि तेबे एही वीडियो रो सहाय्य नियो। वर्तमान लेखार स्टाइल को चेंज करिया पई अर्थात फॉन्ट नेम चेंज करिबा पई प्रथमे तुम्हें एहिठारे क्लिक कर एहा द्वारा तुम्हें देखि पाइबो गोटे बॉक्स आसी जाइछि जो भली वीडियो रे देखा जाइछि। एबे प्रथम लाइन को सिलेक्ट कर एहारो फॉन्ट नेम को चेंज करिबा पई किंबा लेखार स्टाइल चेंज करिबा पई तुमको सिखाइथिया माध्यम मध्यरो कोनोसी गोटे माध्यम द्वारा तुम्हें एहा को सिलेक्ट कर। एहा परे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को फॉन्ट नेम पाखरे थिबा ड्रॉप डाउन आइकन पाखो को नियो एवं गोटे थरो क्लिक कर जे भली वीडियो रे देखा जाय छी। तुम्हें देखि परिबो तुम आगरे बहुत गुडिए फॉन्ट ना रही छी तुम्हें एहा को स्क्रॉल बार को व्यवहार करी चेक करि परिबो तल को किंबा ऊपर को करी तुम्हें फॉन्ट रो स्टाइल गुड़ी को चेक करि परिबो एवं तुम इच्छा मुताबिक गोटे फॉन्ट रो स्टाइल को सिलेक्ट कर जो भली वीडियो रे देखा जाय छी। तुम्हें देखि परिबो तुम्हें सिलेक्ट करथिबा स्टाइल भली तुम्हारो लेखा उड़ी को चेंज हो जाय छी। वर्तमान द्वितीय लाइन को बोल्ड एवं इटालिक करी देखाओ। पुनर्बार जदि तुमको किछि असुविधा हेउछि तेबे एही वीडियो सहाय्य रे एहा को करो। वर्तमान टेक्स्ट को बोल्ड करिबा पई प्रथमे द्वितीय लाइन को सिलेक्ट कर जो भली वीडियो रे देखा जाय छी तापरे तुम्हारो कर्सर किंबा पॉइंटर को फॉर्मेट मेनू रे बी लेखाइथवा ऑप्शन को परे को नहीं गोटे थर क्लिक कर तुम्हें देखि परिबो तुम्हारो टेक्स्ट गुड़िक बोल्ड हो जाय छी। जदि एहा को पुनर्बार पूर्व अवस्था को आनिया पई चाहिबो तेबे पुनर्बार लाइन को सिलेक्ट कर जो भली वीडियो रे देखा जाय छी एवं पुनर्बार बी ऑप्शन को नहीं क्लिक कर एहा द्वारा तुम्हें देखि परिबो तुम्हारो लेखा उड़ी पूर्व अवस्था को आसी जाय छी एवं जेहेतु एहा को बोल्ड करिवार अछि तो पुनर्बार एहा को सिलेक्ट करी बी उपरे क्लिक कर एहा द्वारा तुम्हें देखि परिबो तुम्हारो लेखा उड़ी बोल्ड हो जाय छी जो भली वीडियो रे देखा जाय छी। तापरे तुम्हें लाइन को सिलेक्ट कर एवं ताहा को अंडरलाइन कर एवं तापरे जाओ एवं ताहार कलर को बदलाओ। जदि तुमको किछि असुविधा हेउछि तेबे एही वीडियो को देख एवं सीख। वर्तमान टेक्स्ट को अंडरलाइन करिबा पई प्रथमे तुम्हें लाइन गुड़ी को सिलेक्ट कर जो भली वीडियो रे देखा जाय छी तापरे तुम्हारो कर्सर किंबा पॉइंटर को फॉर्मेट मेनू रे यू लेखाई थो ऑप्शन पाखो को नहीं गोटे थर क्लिक कर एहा द्वारा तुम्हें देखि पाइबो तुम्हारो लाइन गुड़ी को अंडरलाइन हो जाय छी। वर्तमान एहार कलर को चेंज करिबा पई तुम्हें फॉन्ट कलर ऑप्शन पाखो को जाई ड्रॉप डाउन आइकन को गोटे थर क्लिक कर जो भली वीडियो रे देखा जाय छी। तुम आगरे गोटे बॉक्स ओपन हेबो सेथिरे विभिन्न प्रकार कलर थिबार तुम्हें देखि पारिबो तुम इच्छा मुताबिक गोटे कलर को सिलेक्ट कर एवं क्लिक कर एहा द्वारा तुम्हें देखि पारिबो तुम्हारो लेखा गुड़िक अंडरलाइन हो जाय छी एवं एहार कलर मध्य चेंज हो जाय छी।
जेउं भळी वीडियो रे देखा जायछि। आसो वर्तमान फाइंड एंड रिप्लेस विषय रे सिखिबा। तुमे फाइंड एंड रिप्लेस रो व्यवहार राइटर मॉड्यूल रे सिखि जायछो। तुमे कहि परिबो आमे फाइंड एंड रिप्लेस रो व्यवहार काहि कि करू। फाइंड सहाय्य रे तुमे तुमरो पाराग्राफ रे कोनोसी वर्ड किंबा शब्द को सर्च करी परिबो किंबा खोजी परिबो एवं रिप्लेस द्वारा तुमे सही वर्ड किंबा शब्द को तुमे चाहुथिबा कोनोसी शब्द द्वारा रिप्लेस करी परिबो किंबा बदलाई परिबो। आसो वर्तमान एही वीडियो को देखिबा एवं फाइंड एंड रिप्लेस को किपरि व्यवहार करा जाय से विषय रे सिखिबा। वर्तमान फाइंड एंड रिप्लेस पई प्रथमे तुमे टेक्स्ट उपरे क्लिक करो जे भली वीडियो रे देखा जाय छी। तुमे देखि परबो टेक्स्ट उपरे बॉक्स आसी जीवो। एबे तुमरो कर्सर को एडिट मेनू को नै गोटे थरो क्लिक करो। ता परे फाइंड एंड रिप्लेस ऑप्शन उपरे गोटे थरो क्लिक करो। एहा द्वारा तुमे देखि परबो तुमो आगरे गोटे बॉक्स आसी जीवो जेउथरे सर्च फॉर बोली लेखा जाय छी एवं सेठा तुमे देखि परबो तुमरो कर्सर ब्लिंक हेउछि। वर्तमान आमे जे वर्ड टी को खोजिया पई चाहुछु सही वर्ड टी को एठारे टाइप करिवु जे भली वीडियो रे वर्तमान एठारे टाइप करा जाय छी मिशन। एहा परे एहा को फाइंड करिवा पई फाइंड ऑप्शन उपरे गोटिए थरो क्लिक कर। तुमे देखि परिबो मिशन लेखा जायथिबा प्रथम वर्ड टी हाइलाइट होई जायछि। से भले आउ थरे क्लिक कले द्वितीय वर्ड टी तापर तृतीय वर्ड टी एवं सही परी अन्य वर्ड गुडी को मिशन जेउठारे लेखा जायछि ताहा हाइलाइट होई जिवो। जदि एहा को आमे रिप्लेस करिवा पई चाहिबु कोनोसी वर्ड सहित तेबे एठारे थिबा रिप्लेस विथ ऑप्शन उपरे गोटिए थरो क्लिक करिया पई हेबो जे भली वीडियो रे वर्तमान देखा जाय छी एवं एहा को आमे आउ गोटी वर्ड सहित रिप्लेस करिबु जे भली वर्तमान एही ठारे विजन लेखा जाय छी। वर्तमान मिशन वर्ड को विजन वर्ड द्वारा रिप्लेस करिवा पई एही ठारे थिबा रिप्लेस ऑप्शन उपरे क्लिक करिया पई होई थाए। तेनु वीडियो रे देखाई थियो भली रिप्लेस उपरे गोटिए थरो क्लिक करो। तुमे देखि परिबो मिशन लेखाइतिबा वर्ड टी हाइलाइट हबो एवं एहा चेंज होई जिवो। तापरे द्वितीय वर्ड टी चेंज हबो। सेही भली जदि आमे रिप्लेस ऑल उपरे क्लिक करूछु तेबे मिशन लेखा जायतिबा संपूर्ण वर्ड गुडी को रिप्लेस होई जिवो विजन द्वारा। एबे तुमे देखि परिबो संपूर्ण वर्ड गुडी को रिप्लेस होई जाइछि तुमरो पैराग्राफ रे। वर्तमान जदि तुमे मिशन को पुनर्बार सर्च करिया पई चाहिबो किबा खोजिया पई चाहिबो तेबे जदि एटारे याकु फाइंड करिवो तेबे तुमे देखि परिबो मिशन वर्ड टी वर्तमान तुमरो लाइन किबा पैराग्राफ रे नाही। वर्तमान आमे एही मिशन वर्ड टी को चेंज करी एटारे विजन टाइप करिबा। एवं तापर फाइंड ऑप्शन उपर गोटे थरो क्लिक करो जे भली वीडियो रे देखा जायछि तो प्रथम वर्ड टी हाइलाइट होई जिवो। जदि या को पुनर्बार मिशन सहित रिप्लेस करिया पई चाहिबा तेबे रिप्लेस विथ जगह रे एठारे मिशन टाइप करो जे भली वीडियो रे देखा जायछि एवं या को रिप्लेस करिया पई रिप्लेस ऑप्शन उपर गोटे थरो क्लिक करो। तुमे देखि परिबो प्रथम वर्ड टी चेंज होई जायछि एवं जदि रिप्लेस ऑल उपर क्लिक करूछ तेबे संपूर्ण वर्ड गुडी को चेंज होई जिवो जे भली तुमे वीडियो रे देखि पारूछ। ता परे गोटिए नुवा स्लाइड आनो एवं तुमको देखा जायथिबा परी चित्र तयारी करो। जदि तुमको एहा करिबा पई किछि असुविधा हेउछि तेबे एही वीडियो को देखो एवं एही चित्र को तयारी करिबा पई एहार सहाय्य नियो। तापरे तुमे कॉपी पेस्ट को व्यवहार करी
एही चित्र परी आउ गोटे चित्र तयारी करो पुनर्बार जदि किछि असुविधा हेउछि तेबे एही वीडियो को देखो एवं सेथिरु सिखो वर्तमान गोटे नुवा ब्लैंक स्लाइड नै सेथिरे चित्र आंकिया पई हेले प्रथमे एठारे क्लिक करो एवं तापरे न्यू स्लाइड उपरे क्लिक करो तुम्हें देखि परिबो गोटे नुवा ब्लैंक स्लाइड आसी जैछि एबे एठारे चित्र तयारी करिया पई तुम्हें ड्राइंग टूल बार को जाओ जो भली वीडियो रे देखा जैछि एवं सेठारे गोटे शेप को सिलेक्ट करो जो भली वर्तमान एठारे सिलेक्ट करा जैछि तापरे तुमरो स्लाइड रे एहा को आंको जो भली वीडियो रे अंका जैछि वर्तमान एथिरे फॉर्मेटिंग करिबा पई तुम्हें तुमरो कर्सर को एठा को जाओ एवं बाउंड्री लाइन को चेंज करिबा पई तुम्हें एहिठारे गोटिए स्टाइल को सिलेक्ट करि परिबो जो भली वीडियो रे करा जैछि एवं एहार विड्थ को बढ़ेबा पई एहिठारे अप एरो की को क्लिक करी एहार विड्थ को बढ़े परिबो एवं बाउंड्री लाइन को कलर करिबा पई तुम्हें एहिठारे ड्रॉप डाउन आइकन को क्लिक करो तापरे स्क्रॉल बार को व्यवहार करी तुम्हें तल को किंबा ऊपर को चेक करी परिबो एवं तुम इच्छा मुताबिक गोटे कलर को सिलेक्ट करो एबे तुम्हारा चित्र मध्य रे कलर को फिल करिबा पई कलर ऑप्शन को क्लिक करो जो भली वीडियो रे देखा जाय छी एठारे गोटे स्टाइल को सिलेक्ट करो तापरे कलर पई एही ड्रॉप डाउन आइकन को क्लिक करो जो भली वीडियो रे करा जाय छी तुम्हें देखि परिबो एठारे विभिन्न प्रकार रही छी ऑप्शन रही छी तुम्हें एठारे गोटी ऑप्शन को सिलेक्ट करो तुम्हें देखि परिबो तुम्हें सिलेक्ट कइथिबा ऑप्शन भली तुम्हारो चित्र मध्य रे कलर आसी जाय छी तुम्हें वर्तमान कट एवं पेस्ट विषय रे सिखिबो तुम्हें कहि परिबो आमे कट ऑप्शन रो व्यवहार काहे की करू कट ऑप्शन रो व्यवहार द्वारा तुम्हें कौनसी लाइन किंबा चित्र को सही जगह रो हटाई परिबो एवं ता परे तुम्हें चाहुथिबा जगह रे ताहा को पाइबा पई पेस्ट करि परिबो वर्तमान तुम्हें समस्ते जाओ एवं द्वितीय स्लाइड रे कौनसी गोटिए चित्र को कट करो एवं ताहा को गोटिए नुवा ब्लैंक स्लाइड रे पेस्ट करो जदि किछि असुविधा हेउछि तेबे एही वीडियो को देखि सिखो वर्तमान तुम्हें तयारी करथिबा चित्र को कॉपी पेस्ट करबा पई प्रथमे एहा को सिलेक्ट करो सिलेक्ट करबा पई तुम्हें एही चित्र ऊपर क्लिक करो एहा सिलेक्ट होई जिवो एहा परे एहा को कॉपी करबा पई तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को एडिट मेनू को नहीं गोटे थरो क्लिक करो तापरे कॉपी ऑप्शन ऊपर गोटे थरो क्लिक करो जे भली वीडियो रे देखा जाय छी वर्तमान एहा को सही समान जगह रे पेस्ट करबा पई पुनर्बार एडिट मेनू को जाओ एवं पेस्ट ऑप्शन ऊपर गोटे थरो क्लिक करो जो भली वीडियो रे देखा जाय छी एबे तुम्हें नुवा चित्र टिकु देखिबा पई तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को चित्र ऊपर क्लिक करी लेफ्ट बटन को दबाई रखी ऊपर को टाणिले तुम्हें देखि परिबो नुवा चित्रटी ऊपर को आसी जाय छी एवं जदि तुम्हें चाहिबो एहा को तुम्हें चाहुथिबा जागा को नै पाइबो जे भली वीडियो रे देखा जाय छी वर्तमान आमे डुप्लीकेट विषय रे सिखिबा तुम्हें जानि छौ कि डुप्लीकेट कोन अटे जेमिति कि एहारो नामरो जानि पारु छ कि डुप्लीकेट रो अर्थ हेउची ठीक पूर्व परि समान डुप्लीकेट रो व्यवहार करी तुम्हें तुम्हारो चित्र किंबा छवि को सही भली बहुत गुडिए तयारी करि परिबो एबे आसो एही वीडियो को देखिबा एवं आमे डुप्लीकेट ऑप्शन रो व्यवहार केमिति करिबा ताहा सिखिबा वर्तमान आमे तयारी करथिबा चित्र रो डुप्लीकेट करिया पई प्रथमे याकू सिलेक्ट करिया पई हेबो
जदि आमे याकु सिलेक्ट न करिबा तेबे एडिट मेनू रे डुप्लिकेट ऑप्शन टी हाइलाइट हेबो नाही। तेणु प्रथमे ई चित्र को सिलेक्ट कर एवं ता परे एडिट मेनू को जाओ एवं डुप्लिकेट ऑप्शन उपरे क्लिक कर। एहार शॉर्टकट कमांड शिफ्ट प्लस F3 बटन, एहाकु गोटे थर क्लिक कर। तुम आगरे गोटे बॉक्स आसीब, एठारे तुम्हें देखि पारिबो प्रथम ऑप्शन रही नंबर ऑफ कॉपीज, अर्थात तुम्हें केतोटी सही भली चित्र पाया पई चाहुछो। एठारे अप एरो की को तुम्हें प्रेस करी तुम्हें एहाकु बढ़ाई पारिबो एवं एठा तुम्हें देखि पारिबो कलर्स लेखा जाइछि, अर्थात केउ कलर रे तुम्हें चित्र पाया पई चाहुछो। तो यार प्रथम ऑप्शन रही स्टार्ट, अर्थात क्यों कलर तुम्हें आरंभ करिया पई चाहुछो। एठारे पिंक सिलेक्ट कर एवं एंड को तुम्हें ग्रीन सिलेक्ट कर, जो भली वीडियो रे देखा जाइछि। ओके बटन तापरे प्रेस कर, तुम्हें देखि पारिबो तुम्हारो डुप्लिकेट गुड़िक तुम्हें जो कलर सिलेक्ट करथिलो सही कलर रे आसी जाइछि। एही भली भाबरे तुम्हारा डुप्लिकेट गुड़िक आसी जाइछि जो भली तुम्हें वीडियो रे देखि पारुछो। आस वर्तमान एक्सपर्ट एज PDF रो अभ्यास करिबा। तेबे वर्तमान तुम्हें समस्ते जाओ एवं तुम्हारो फाइल को किपरी PDF को परिवर्तन करिबो ताहा देखाओ। जदि तुमको किछि असुविधा हेउची तेबे तुमको देखा जाइथिबा वीडियो रो सहाय्य नै पारिबो। वर्तमान तुम्हारो फाइल को PDF को कन्वर्ट करिबा पई प्रथमे फाइल मेनू को जाई गोटे थर क्लिक कर, जे भली वीडियो रे देखा जाइछि। तापरे एक्सपोर्ट एज PDF ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक कर। एहा द्वारा तुम आगरे गोटे बॉक्स आसीब, एथिरे तुम्हें देखि पारिबो विभिन्न प्रकार ऑप्शन रहिछि, एथिरे कोनोसी परिवर्तन करिबा आवश्यक नथाय। तेणु तुम्हें केवल एक्सपोर्ट ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक करिबा को होइथाय। तेणु एठारे गोटे थर क्लिक कर, एहा परे तुम आगरे आ गोटे बॉक्स आसीब, एथिरे तुम्हें केउठारे सेव करिबा पई चाहुछो ताहा को सिलेक्ट करिया पई हेबो। एहा को तुम्हें डेस्कटॉप रे करिया पई चाहुछो किंबा तुम्हें डाउनलोड रे करिया पई चाहुछो किंबा डॉक्यूमेंट्स रे किंबा म्यूजिक रे किंबा पिक्चर किंबा वीडियो रे सेव करिया पई चाहुछो। वर्तमान तुम्हें डेस्कटॉप को सिलेक्ट कर एवं ता परे एहिठारे फाइल नेम जगह रे जेउठारे अनटाइटल्ड लिखा जाइछि ताहा को हटाई तुम्हें एहिठारे गोटे नाम दे पारिबो, जे भली वीडियो रे वर्तमान CS लिखा जाइछि एवं तुम्हें देखि पारिबो सेव एज रे एहा PDF फॉर्मेट रे अछि। एबे एहा को सेव ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक कर, तुम्हें देखि पारिबो तुम्हारा फाइल टी सेव होई जाइछि। एबे जेउ फाइल टी ओपन रहिछि ता पूर्व फाइल टी अनटाइटल्ड फाइल टी, जदि सेव फाइल टी को चेक करिया पई चाहिबा एहा को मिनिमाइज कर एवं ता परे डेस्कटॉप रे थिबा PDF फाइल टी को ओपन कर। आमे जेउ नाम रे सेव करथिलु एहा उपरे डबल क्लिक कले एही फाइल टी ओपन होई जिवो एवं स्लाइड गुड़ी को चेक करिबा पई तुम्हें स्क्रॉल बार को व्यवहार करि परिबो, जेउ भली वीडियो रे वर्तमान स्क्रॉल बार को व्यवहार करा जायछि एवं तुम्हें देखि परिबो स्क्रॉल बार को व्यवहार कले अन्य स्लाइड गुड़ी को आसी जाउछि, जेउ स्लाइड गुड़ी को तुम्हें बनाइथिलो। एबे एहा को बंद कर दियो एवं टास्क बार रु पूर्व फाइल टी को ओपन कर, जेउ भली वीडियो रे देखा जायछि। एबे गोटिए नुआ स्लाइड आनो एवं तुम्हें निजे कौनसी गोटिए साधारण सेव तैयारी करो एवं तापरे तुम्हें ताहार फॉर्मेटिंग किपरी करिबो देखाओ। वर्तमान तुम्हें डिलीट स्लाइड विषय रे सिखिबो। तुम्हें जानिछो आमे डिलीट स्लाइड रो व्यवहार काहीं की करू, तुम्हें डिलीट स्लाइड ऑप्शन को व्यवहार करी तुम्हें तुम्हारा स्लाइड को डिलीट करी परिबो। वर्तमान जाओ
ଏବଂ କୌଣସି ଗୋଟିଏ ସ୍ଲାଇଡ଼କୁ ଡିଲିଟ୍ କର। ଯଦି କିଛି ଅସୁବିଧା ହେଉଛି ତେବେ ଏହି ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେଖ ଏବଂ ଶିଖ। ବର୍ତ୍ତମାନ ସ୍ଲାଇଡ଼କୁ ଡିଲିଟ୍ କରିବା ପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ତୁମେ ସିଲେକ୍ଟ କର କି କେଉଁ ସ୍ଲାଇଡ଼ଟିକୁ ତୁମେ ଡିଲିଟ୍ କରିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛ। ଏହିଠାରେ ତୁମ ପାଖରେ ଚାରୋଟି ସ୍ଲାଇଡ଼ ରହିଛି। ତୁମେ କେଉଁ ସ୍ଲାଇଡ଼ଟିକୁ ଡିଲିଟ୍ କରିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛ ପ୍ରଥମେ ତାହାକୁ ସିଲେକ୍ଟ କର। ବର୍ତ୍ତମାନ ଚତୁର୍ଥ ସ୍ଲାଇଡ଼ଟିକୁ ସିଲେକ୍ଟ କର ଏବଂ ତାପରେ ତୁମର କର୍ସର କିମ୍ବା ପଏଣ୍ଟରକୁ ଏଡିଟ୍ ମେନୁକୁ ନିଅ ଏବଂ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ତାପରେ ଡିଲିଟ୍ ସ୍ଲାଇଡ଼ ଅପ୍ସନ୍ ଉପରକୁ ଯାଇ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ଏହାଦ୍ୱାରା ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ସେହି ସ୍ଲାଇଡ଼ଟି ଡିଲିଟ୍ ହୋଇଯାଇଛି ଯେଉଁଭଳି ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖାଯାଇଛି। ଏହିଭଳି ଭାବରେ ତୁମେ ଡିଲିଟ୍ ସ୍ଲାଇଡ଼ ଅପ୍ସନ୍କୁ ବ୍ୟବହାର କରିପାରିବ। ତାପରେ ଯାଅ ଏବଂ ତୁମର ଫାଇଲ୍କୁ ତୁମ ନାମରେ ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟ ଫୋଲ୍ଡର ଭିତରେ ସେଭ୍ କର। ପୁନର୍ବାର ଯଦି କିଛି ଅସୁବିଧା ହେଉଛି ତେବେ ଏହି ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେଖି ଶିଖ। ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମର ଫାଇଲ୍କୁ ସେଭ୍ କରିବା ପାଇଁ ତୁମେ ତୁମର କର୍ସର୍କୁ ଫାଇଲ୍ ମେନୁକୁ ନେଇ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ତାପରେ ସେଭ୍ ଅପ୍ସନ୍ ଉପରେ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ଏହାଦ୍ୱାରା ତୁମ ଆଗରେ ଗୋଟିଏ ବକ୍ସ ଆସିବ। ତୁମେ କେଉଁଠାରେ ଫାଇଲ୍କୁ ସେଭ୍ କରିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛ ଏହାକୁ ତୁମେ ଆଡ୍ରେସ୍ ବାର୍ରେ ସିଲେକ୍ଟ କରିପାରିବ କିମ୍ବା ଡେସ୍କଟପ୍ରେ ସିଲେକ୍ଟ କରିପାରିବ। ଯେହେତୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମକୁ ଏହା ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟରେ ସେଭ୍ କରିବାର ଅଛି ତ ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟକୁ ସିଲେକ୍ଟ କର। ତାପରେ ଫାଇଲ୍ ନେମ୍ ଜାଗାରେ ତୁମେ ଗୋଟିଏ ନାମ ଲେଖ ଯେଉଁଭଳି ଭିଡ଼ିଓରେ ବର୍ତ୍ତମାନ CS ଲେଖାଯାଇଛି। ତାପରେ ସେଭ୍ ଅପ୍ସନ୍ ଉପରେ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ଏହାଦ୍ୱାରା ତୁମର ଫାଇଲ୍ଟି ସେଭ୍ ହୋଇଯିବ CS ନାମରେ। ଏବେ ଦେଖିପାରିବ ଏହାର ଟାଇଟଲ୍ ଚେଞ୍ଜ ହୋଇଯାଇଛି ଏବଂ CS ବୋଲି ହୋଇଯାଇଛି। ଏହିଭଳି ଭାବରେ ତୁମେ ଫାଇଲ୍କୁ ସେଭ୍ କରିପାରିବ। ଆଜିର କ୍ଲାସ୍ ଏହିଠାରେ ଶେଷ ହେଲା। ତୁମେମାନେ ଫାଇଲ୍କୁ ବନ୍ଦ କର ଏବଂ ତୁମର କମ୍ପ୍ୟୁଟରକୁ ସଠିକ୍ ଭାବରେ ବନ୍ଦ କର। ଆଜିର କ୍ଲାସ୍ରେ ତୁମେ ସମସ୍ତେ ଆଣ୍ଡୁ, ରେଡୋ, କଟ୍, କପି, ପେଷ୍ଟ, ଫାଇଣ୍ଡ ଆଣ୍ଡ ରିପ୍ଲେସ୍ ଏବଂ ଡିଲିଟ୍ ସ୍ଲାଇଡ଼ ବିଷୟରେ ଶିଖିଲ ଏବଂ ତୁମେ ଫାଇଲ୍ ମେନୁର କିଛି ଅପ୍ସନ୍ ଯେମିତିକି ସେଭ୍, ଏକ୍ସପୋର୍ଟ ଏଜ୍ PDF ଇତ୍ୟାଦି ବିଷୟରେ ଶିଖିଲ। କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଶିକ୍ଷାକୁ ସହଯୋଗ କରିଛନ୍ତି।